साला पढ़ने के टाइम गायब रहता है और 26 जनवरी को लड्डू खाने आ जाता है। सर जी हमको खांसी का बीमारी हो गया था इसलिए स्कूल नहीं आ रहे थे। अच्छा ठीक है, अब आ गया है तो चल अंदर। तो बच्चों, आज 26 जनवरी के उपलक्ष्य में ये है देशराज, ये हमें एक गीत सुनाएंगे। तो बेटा देशराज, क्या सुनाना चाहोगे? किरिश का सुनने का गाना। ना लाए, किरिश का गाना सुनाएंगे। कोई अच्छा सा गीत सुनाओ। चलो भाई देखो अपने नन्हा मुन्ना राही हूँ, देश का सिपाही हूँ, बोलो मेरे साथ जय हिंद। सर जी लड्डू कब तक बटेगा? हमको भैंस चराने जाना है। अरे बेटा मिलेगा लड्डू, पहले गीत तो सुना दो। जीता था जिसके लिए मरता था। सर जी इसको चुप करा दीजिए, मुझे मेरी गर्लफ्रेंड की याद आ रही है। साले तू अबे साले अरे सर जी जल्दी से इसको लड्डू देकर भगाइए, नहीं तो साला पूरे स्कूल में खांसी वायरस फैला देगा। साला पहले तुमको लड्डू देकर भगाए, पूरा माहौल खराब करके रख दिए हो।